और ये कि हमारे देखो कितना अच्छा गाना गा रहे हैं, बहुत सुंदर गा रहे हैं। देखो इनके मन में भी बोल देवता किए हुए हैं। आइए इनसे पूछते हैं। नमस्कार भाई साहब। देखो बहुत बड़े देखो, जय हो। जय हो। एक गोलजू गीत भजन सुना दिया, एक गोलजू भजन, एक बहुत बढ़िया। या तुम ऑल इंडिया देखो शब्द नहीं भाई साहब। हाँ। तुम देना है जाया, तुम देना है जाओ बाबा जी जाओ। हाँ बस गाओ। मेरे घोड़ खाला का गोल जो तुम देना है जाया हो। मेरे घोड़ खाला का गोल जो तुम देना है जाया, तुम देना है जाया। जय हो। ये बात देना है जाया। जय हो। अपना भक्तों को पुकार सुनिया। जय हो। अपना भक्तों को पुकार सुनिया। मेरे घोड़ खाला का लक्ष्मी जो तुम देना है जाया। मेरे घोड़ खाला ले बजा। का गोल जो तुम देना है जाया। अपना भक्तों को पुकार जय हो। अपना भक्तों को पुकार सुनिया। देश विदेश भगत अरई उमा गढ़वाली भगत यो अरई यो दौड़ी दौड़ी मेरा यो आशली बेरा। तुम देना है जया, ओ बात देना है जया। अपना भक्तों को पुकार सुनता, अपना भक्तों को पुकार सुनता। तुम देना है जाया, बोल जो देना है जाया। मेरे घोड़ खाला का बोल जो तुम देना है जाया। अपना भक्तों को पुकार सुनता, अपना भक्तों को पुकार सुनिया। दुखिया का दुख देखा था, रोगिया करोगा बाजी ने धन कमाया। तुम देना है जाया, देवा देना है जाया। अपना भक्तों को पुकार सुनता, अपना भक्तों को पुकार सुनता। तुम देना है जाया, देवा देना है जाया। इतना अच्छा भजन गा रही तुम्हें साणी सब लोग सुना जरूर आए इनको, एक बार इनको सुनने जरूर आना। देखो इतना भजन दिल से गा रहे तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। और जो गायक बनना चाहते हैं इनसे सीखे, ये भी एक गायकी है, मैं भी गायकी हूँ, पर ये हमसे बड़े गायक हैं। मंदिर में बैठ के आपको सुना रहे हैं, बहुत बड़ी इनकी एक वो है। तो ऐसे लोगों को हम प्रणाम करते हैं जो मंदिर में भगवान का भजन कर रहे हैं। हम तो दूर हैं फिर भी, तो आपका बहुत बहुत आशीर्वाद, आपको आशीर्वाद दिया। इन्हों बच्चों को भी आशीर्वाद दे दो। अच्छा बेटा, तो आगे तक जरूर मुलाकात है जाए। और ये तक कह दिया जरूर, सबको कह दिया यहाँ जरूर आया बोले तक कह दिया। भगवान भल करो, तुम सब लोगों भल करो, सब भक्तों यहाँ आते रहा, बंजू दर्शन करते रहा। सब भक्त ना भलो, देश विदेश में अपन पुकार सुननी ऐड कह दे जो झड़ी देखो चावल सब ये तक जरूर आया बोले। सब लोग आया यहाँ, जो लोग दे देखने साथ सब लोग आई करिया यहाँ। ये भगवान दर्शन करिया, ये सब पुकार सुनी। बहुत हाँ सब पुकार सुनी लोग देश विदेश। ठीक है, नमस्कार।